Did you know drying clothes inside your home is very harmful to your health? Let's discuss it. क्लोथ्स जब भी गीले होते हैं तो वो एक मॉइस्चर रिलीज़ करते हैं। मॉइस्चर रिलीज़ करने के कारण आपकी जो रूम की ह्यूमिडिटी होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे फेवरेबल कंडीशन मिलती है माइल्ड और मोल्ड को ग्रो करने के लिए, जो स्पेशली होते हैं एस्परगिलस। और ये एस्परगिलस स्पेशली अटैक करता है आपकी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को, जिससे अगर आपको अस्थमा पहले से है तो वो बहुत ज़्यादा वर्स हो जाएगा। इनफैक्ट आपको स्नीजिंग, कफ भी के जैसे भी सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा आपको स्किन कंडीशंस भी हो सकती है, जैसे कि एक्जिमा, और आपको पूरे की पूरी बॉडी में इचिंग भी फील हो सकती है। तो अगर ऐसा है तो आपने अपने कपड़े अंदर नहीं सुखा